सरल बात की इस नई श्रृंखला में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज फिर से हम आयुर्वेदिक इस रत्न को छूने जा रहे हैं, क्योंकि आयुर्वेदिक एक ऐसा खजाना है जिसमें बहुत सारी बीमारियों के बहुत अच्छी तरीके से उपाय हैं। यह हमारे ऋषि मुनियों का दिया हुआ एक ऐसा खजाना है जिसको आज विश्व भी मान चुका है। आइए हम इसी टॉपिक पे आयुर्वेदिक से रिलेटेड खांसी इस बीमारी पे बात करें। और इस बीमारी पे बात करने के लिए आज जो हमारे साथ मेहमान है उनका नाम है डॉक्टर लक्ष्मीदत्त शुक्ला। डॉक्टर लक्ष्मीदत्त शुक्ला 35 सालों तक टीचिंग लाइन में रहे हैं आयुर्वेदिक में। मित्तल कॉलेज ऑफ आयुर्वेदा से उन्होंने एज अ प्रोफेसर लेक्चरर काम किया है। इसके अलावा प्रिंसिपल होकर के वहां से रिटायर हुए हैं और आज अपनी खुद की प्रैक्टिस कर रहे हैं। आइए मिलते हैं डॉक्टर लक्ष्मीदत्त शुक्ला जी से। डॉक्टर साहब, आपका स्वागत है। नमस्ते। डॉक्टर साहब, ये जो आयुर्वेद है, हाँ, ये एलोपैथी के ऊपर खांसी के लिए क्यों बेटर है? हाँ, आयुर्वेद की खांसी वाली चिकित्सा ये सरल, आसान और बहुत ही शीघ्र ही लाभ देती है। अच्छा। छोटे बच्चों को देने से इनके भीतर किसी प्रकार का नुकसान नहीं है। अच्छा। उदाहरण के लिए लाल मनुक्का देने से खांसी के अंदर तत्काल आराम मिलता है। मनुक्का यह मीठा होता है, मधुर रस का है, शीत वीर्य है और इसके अलावा इसमें स्निग्ध गुण होता है। अच्छा। तो मनुक्का लेने से शक्ति शरीर में उत्पन्न होती है। यह यकृत के लिए जो है ग्लाइकोजन और ग्लूकोज दोनों का निर्माण करके उसको शक्ति प्रदान करता है। अतः इसको लेने से कमजोरी नहीं आती। अच्छा। यह भीतर जाकर के वायु का अनुलोमन करता है। ऊपर वाले भाग की जो खांसी है उसको नीचे अपान क्षेत्र में भेज देता है और जैसे ही ऊपर वाली वायु नीचे अनुलोम होकर चली गई, वायु का वेग तत्काल कम हो जाता है। अच्छा। तो इस प्रकार से इसको देने से तत्काल आराम मिलता है। बाद में बार बार यदि खांसी फिर भी आ रही है, इसे ठसका जैसा हम कहते हैं, कि इसको 2-3 नग ले लेने के बाद में तत्काल वहां पर आराम दिखाई पड़ता है। अच्छा। नंबर 2, खांसी के अंदर जो है मल प्रवृत्ति सूख जाती है, विबंध हो जाता है। तो इस लाल द्राक्ष या मनुक्का के अंदर मल प्रवृत्ति ढीला लाने की शक्ति होती है। तो ऊपर वाले दोष जो मल के सूखने से नीचे नहीं भाग सकते थे, यह मल को ढीला कर देती है। तो ऊपर वाले दोष नीचे चले आते हैं, खांसी में जो है तत्काल आराम मिलता है। तो यह शक्ति भी देती है, आराम भी देती है। कभी कभी खांसी सूखी होती है और कभी कभी गीली होती है। तो सूखी खाली के खांसी के ठसके बार बार जल्दी जल्दी और शीघ्र ही आते हैं। इससे बालक बेचैन हो जाता है। तो इस लाल मनुक्का को देने से वह सूखी खांसी ढीली में कन्वर्ट होना शुरू होती है और उसे जो बार बार जो है खांसने का कष्ट होता है वो तत्काल रुक जाता है। अच्छा। तो इस प्रकार से यह दोष का अनुलोमन करती है, खांसी के विपरीत काम करती है, मल को स्वच्छ और ढीला लाती है। 3 प्रकार से इसका फार्माकोलॉजिकल एक्शन होता है और तत्काल लाभ देती है। आधुनिक चिकित्सा जो एंटीबायोटिक या एंटी एलर्जिक है, उसे भी काम करने में 8 घंटे से ज्यादा समय लगता है। अच्छा। और ये मनुक्का हमको जो है 20 मिनट के अंदर ही तीनों प्रक्रियाओं को कर देता है। लाभ तत्काल दिखाई पड़ता है, सुरक्षित औषधि है। अच्छा। और स्वाद में ये मीठी है, ग्लूकोज और ग्लाइकोजन को जन्म देती है, इसलिए लीवर प्रोटेक्टिव है और स्वाद मीठा होने के कारण बालक या प्रत्येक व्यक्ति इसे बार बार मांगता है। ओके। ये तो आपने बहुत अच्छे से बताया डॉक्टर साहब। ये बताइए कि खांसी क्या ट्यूबरक्लोसिस का कारण हो सकती है? हाँ, जो ट्यूबरक्लोसिस है जी, आयुर्वेद में इसे राजयक्ष्मा कहते हैं। तथा इसके जो 16 लक्षण हैं उसके अंदर खांसी एक लक्षण है। और इस राजयक्ष्मा का जन्म जो है लंग्स और फुफ्फुस में ज्यादा कर होता है। 90% हमारे देश के अंदर जो है लंग्स वाली टीबी होती है और जिसका जन्म खांसी से उत्पन्न या संबंधित है। ओके। इसलिए जिन्हें खांसी लंबे समय तक रहती है,
8 दिन से और 15 दिन के अंदर भी अगर खांसी का वेग कम नहीं हो रहा है तो वहाँ टीबी की जांच हमको करवा लेनी चाहिए और इससे ट्यूबरक्यूलोसिस खांसी से उत्पन्न होती है। डॉक्टर साहब ये बताइए कि अगर एक व्यक्ति को खांसी हो गई है, हाँ। देखिए खांसी सर्दी इसको हम लोग बहुत लाइटली लेते हैं, हाँ। छोटी छोटी चीज समझते हैं और इसके लिए हम डॉक्टर के पास नहीं जाते हैं। हाँ। तो मैं 2 चीज आपसे पूछना चाहूंगी। एक तो कौन सा ये स्टेज होता है जब हमें इसको इग्नोर नहीं करना है और डॉक्टर के पास जाना जरूर चाहिए और दिखाना चाहिए, और दूसरा कि कब तक और कौन से घरेलू नुस्खे करने चाहिए जिससे कि खांसी अपने आप खत्म हो जाए। अगर 2 दिन या 3 दिन ऐसी अवस्था रह जाए तब हमें इसका उचित उपचार करवाना चाहिए जी। अगर गीला कफ निकल रहा है वहां पर तो उसे जो है और गीला करके बाहर निकालने के लिए गुड़वेल में और निशोध ये दोनों मिलाकर देते हैं। इससे कफ पतला हो जाता है और कफ पतला हो गया तो उसे मुंह से एक्सपेक्टोरेट या थूकने या बाहर निकालने में बहुत ही आसानी हो जाती है। जी, जो आपने चीजें बताई तो ये हमें कहाँ अवेलेबल होंगी इसमें? हाँ, ये निशोध और गुड़वेल आज हर मेडिकल स्टोर के अंदर उपलब्ध है। ओके। गुड़वेल की टैबलेट भी आ रही है, इसका अच्छा। पाउडर भी आता है। अच्छा। और निशोध ये जो है पाउडर रूप में आती है। ये मल का अनुलोमन करती है, खांसी को नीचे ले जाती है। जब दोष ऊपर से नीचे चले गए तो खांसी रुक जाती है। अच्छा। ये इसका नीचे मतलब मोशन के थ्रू निकाल देती देते हैं। अच्छा। ये तो आपने मेडिकल टर्म से मतलब दवाइयाँ बता दी। हाँ। घरेलू नुस्खे क्या होंगे, जैसे कि अदरक का पानी या कुछ इस तरीके से कोई चीज जो हाँ। कि हम 1-2 दिन तक ट्राई करें, शायद खांसी चली जाए। ठीक। अब सबसे पहला सीधा उपयोग ये है कि हमको मल प्रवृत्ति की ढीली लानी है जी। तो सीधे सीधे सादे दूध के अंदर जो है 1 चम्मच सादा नारियल का तेल या एरंडी का तेल मिला देते हैं। उससे ऊपर के दोष बालक के घर में नीचे चले आए और वहाँ पर खांसी में आराम हो गया। तो ये गर्म दूध में मिलाना है? गर्म दूध में रात में सोते समय जरूर दीजिए। अच्छा। और दिन में भी 2 बार संभव हो तो सवेरे और दोपहर में। अगर ये पीते नहीं बनेगा ना? अच्छा, दूध बालक लेते ही है तो दूध में ऐसे ही मिक्स कर दें। अच्छा। वो ले लेता है यार। अच्छा। बड़े व्यक्तियों को चाय के अंदर कॉफी में इस तेल को हम आसानी से दे सकते हैं। अच्छा। दूसरी किचन की एक औषधि है अजवाइन। हाँ। अगर कफ बहुत ही ज्यादा ढीला है और खांसी के वेग ज्यादा है तो अजवाइन उष्ण होती है, गर्म होती है, जाकर जो है खांसी के शीत गुण को नष्ट कर देती है जी। और आराम इससे मिलता है। तो अजवाइन ये घरेलू नुस्खे में दूसरा प्रयोग है। अच्छा। तीसरा घर के अंदर होती है हरिद्रा हल्दी। हाँ। तो कुछ लोग जो है या सामान्य रूप से हल्दी में दूध 1 कप में आधा चम्मच हल्दी डाल देते हैं और उसे वहां पर देते हैं। ये जाकर के कफ को शरीर में सुखाती है और दूध से मल प्रवृत्ति स्वच्छ आती है और रात में इसे लेके पी के सो जाए तो सवेरे तक खांसी में एक 8 आने का आराम जरूर मिल जाता है। अच्छा। ऐसे तो घरेलू उपयोग के अंदर जो है अजवाइन और हरिद्रा इन 2 का उपयोग सबसे ज्यादा और सुरक्षित है। अच्छा, ठीक है। शहद? हाँ, मध जो है कफ का लेखन करता है। हाँ। मेद को कम करता है। तो अदरक का रस और मध इन्हें दोनों मिलाकर के दिया जाए तो तत्काल जो है थोड़ी देर के लिए खांसी रुक जाती है। अच्छा। मध स्वादिष्ट होता है, मधुर होता है तो सब बालकों को प्रिय भी है और काम करता है। अच्छा। ये है। आपने बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन दी सर, थैंक यू वेरी वेरी मच। और जो घरेलू नुस्खे बताए वो तो बहुत ही अच्छे हैं और इजी हैं, मतलब कोई भी कर सकेगा। दोस्तों, आज का हमारा जो टॉपिक है ये खास करके खांसी को लेकर के आयुर्वेदिक तरीके से इसको कैसे ठीक किया जा सकता है इस पे था। अगर ऐसा कोई टॉपिक है जो आप चाहते हैं कि मैं उस टॉपिक पे बात करूं और चर्चा करूं तो आप प्लीज मेरे कमेंट में डाल सकते हैं या फिर हमें मेल भी भेज सकते हैं। मेरा मेल एड्रेस और मेरा मेल एड्रेस मेंशन किया हुआ है। तो हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपको जिस टॉपिक में इंटरेस्ट है उस टॉपिक से रिलेटेड टॉपिक को हम डिस्कस करें। अगर आपको आज का टॉपिक अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे। नमस्ते।